नेम? माय नेम इज कामिल। एंड आपको ये क्यूब सॉल्व करना पसंद है? हाँ। आप मुझे एक एक करके बताओगे कौन कौन से क्यूब आप सॉल्व करते हैं? हाँ। बताओ। ये क्यूब को मैं सॉल्व कर सकता हूँ। क्या है वो? 3x3 है। 3x3 का क्यूब है। हाँ। ओके, और कौन से क्यूब्स हैं आपके पास? ये क्यूब भी सॉल्व कर सकता है। ओके। इसका नाम है पिरामिड्स। पिरामिड्स। ओके, और दूसरा? ये है 2x2 क्यूब। इसे भी मैं सॉल्व कर सकता हूँ। ओके, और दूसरा? ये है स्क्वायर। मैं इसे भी सॉल्व कर सकता ओके, ये सारा आप आंखें बंद करके सॉल्व करते हो? हूँ। हाँ। ये सारे क्यूब्स को आप आंखें बंद करके सॉल्व कर सकते हो? हाँ। ओके, तो आपको इन सारे क्यूब में से कौन सा वाला पजल आपको सॉल्व करना आंखें बंद करके? 3x3 वाला? हाँ। ओके, तो हम स्टार्ट करें? हाँ। ओके, तो जैसा आप देख सकते हैं कि कामिल सिर्फ 6 या 7 साल का बच्चा है और वो ब्लाइंड फोल्ड के साथ में सारे पजल्स को सॉल्व करता है। अभी वो हमें विद इन अ मिनट, 1 मिनट के अंदर ब्लाइंड फोल्ड के साथ 3x3 का क्यूब सॉल्व करके बताएगा। कामिल, क्या आप तैयार हैं? हाँ। ओके, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि ये उनके फादर हैं, मिस्टर गालिब, और ये उसको ब्लाइंड फोल्ड बांध रहे हैं एंड ही लिटरली कैन नॉट सी एनीथिंग आफ्टर दिस ब्लाइंड फोल्ड। क्या कंफर्टेबल है आपका ब्लाइंड फोल्ड? हाँ। और आपको कुछ दिखाई दे रहा है? ना। कैन यू सी सम ऑब्जेक्ट एंड आस्क क्या ऑब्जेक्ट है ये? दिखा के बताइए, पूछिए टू एंश्योर। क्या है ये सामने? क्या है वो? कुछ पता चल रहा है आपके सामने क्या रखा है आंखों के? ओके, ठीक है आपके, हाँ ठीक है, चलेगा। ओके, हम इंश्योर कर रहे हैं कि आपको कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। आप अपने क्यूब को थोड़ा सा उसको पजल कर दीजिए, थोड़ा सा पजल करके 3x3 का क्यूब पजल कर दीजिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि 3x3 के क्यूब को ब्लाइंड फोल्ड के साथ में उसकी आंखें बंद है, उसके सामने उसको मिसमैच कर दिया है। नाउ कामिल, आप अपना पजल उठा सकते हैं। स्टार्ट। एक्सीलेंट, एक्सीलेंट। क्यूब को दिखाइए जरा उलट के। जैसा कि आप देख सकते हैं, कामिल पकड़ो क्यूब। हाँ, और आप अब अपना टाइमर फोकस करके बता दो। पास आओ थोड़ा सा। 59 सेकेंड्स। 59 सेकेंड। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये 59 सेकेंड्स में ये पजल को सॉल्व कर दिया। वेल डन कामिल, वेल डन। क्लैप फॉर हिम। Congratulations.